अस्सलाम वालेकुम। अगर आपके भी बच्चों को जल्दी जल्दी खांसी, नज़ला, सर्दी, जुकाम हो रहा हो तो उसके लिए घरेलू नुस्खा अपनाएं। सबसे पहले गुड़ को डालें मेल्ट होने के लिए। ये देखिए गुड़ अच्छे से मेल्ट हो चुका है। अब हम इसमें बारीक कटी हुई अदरक डालेंगे, चॉप करा हुआ बादाम डालेंगे, 1 पिंच हींग डालेंगे, बारीक पिसी हुई काली मिर्च, 1 पिंच ज़रा सा काला नमक। इन सब चीज़ों को अच्छे से पका के फिर इसको हम ठंडा कर लेंगे। ये देखिए गाइस बन के तैयार है। प्लीज़ आप इसे ट्राई ज़रूर करिएगा अपनों बच्चों